बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू फातिमा हेल्थ एंड ब्यूटी टिप्स चैनल। छोटे बच्चों को सर्दी जुकाम खांसी हो जाने पर पेरेंट्स काफी परेशान हो जाते हैं, स्पेशल जिनका फर्स्ट बेबी हो, क्योंकि छोटे बच्चे को हम ज्यादा दवाई वगैरह नहीं दे सकते। ज्यादा दवाई देने से बच्चों का इम्यून सिस्टम वीक हो जाता है, स्पेशल सर्दी जुकाम के केस में जो बच्चों को अक्सर हो जाता है। ज्यादातर पेरेंट्स प्रीफर करते हैं होम रेमेडीज, ताकि इससे ही बच्चों का नजला जुकाम खांसी ठीक हो जाए। हम सब जानते हैं कि अजवाइन बहुत ही अच्छी होती है बच्चों के कई मसाइल में। आज मैं आपको बताऊंगी कि अजवाइन का यूज हम कैसे कर सकते हैं बच्चों की सर्दी जुकाम खांसी को ठीक करने में। आज मैं आप लोगों के साथ दो तरह की रेमेडीज शेयर करूंगी जो कि बहुत ही सादा, इफेक्टिव और 100% आजमूदा है और इसके कोई साइड इफेक्ट नहीं, क्योंकि ये दोनों रेमेडीज मैंने बहुत ही रिसर्च के बाद आप लोगों के लिए बनाई है। सबसे पहली रेमेडी जो है वो है अजवाइन की पोटली। ये होम रेमेडी 0 to 6 मंथ के बच्चों के लिए बहुत हेल्पफुल होती है, लेकिन आप इसे बड़े बच्चों के लिए भी यूज कर सकते हैं। 5 साल तक के बच्चों के लिए भी यूज कर सकते हैं। 0 to 6 मंथ के बच्चों को हम कुछ खिला पिला नहीं सकते, जैसा कि अदरक का रस, शहद वगैरह। इस केस में अजवाइन की पोटली बहुत फायदेमंद साबित होती है, लेकिन इसे कैसे यूज करना है ये आप लोगों के लिए जानना बहुत जरूरी है। इसका इफेक्ट तभी होगा जब आप इसे सही तरीके से इस्तेमाल करेंगे। तो फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज की वीडियो। सबसे पहले 2 चम्मच अजवाइन ले लें, इसे तवे या फिर फ्राई पैन में गर्म होने दें और साथ ही 2 कली लहसुन की छीलकर इसे भी अजवाइन में शामिल कर दें और इन दोनों चीजों को हल्का सा भून लें। जैसे ही अजवाइन भुन जाए और इनमें से महक आना शुरू हो जाए तो चूल्हे की आंच बंद कर दें। अजवाइन और लहसुन को थोड़ा ठंडा होने दें। जब थोड़ा ठंडा हो जाए तो इसे कॉटन के कपड़े में ले लीजिए। याद रखिए इसे बिल्कुल ठंडा नहीं करना। फिर इसे रबड़ बैंड या फिर धागे से बांध दीजिए। तो लीजिए, अजवाइन और लहसुन की पोटली तैयार है। अब मैं आपको बताती हूँ कि आपने इसे यूज कैसे करना है। अगर आपका बच्चा 1 महीने से कम उम्र का है तो आप इस पोटली को बच्चे के सर के पास रख दे। ये हल्की गर्म होनी चाहिए, तभी असर करेगी। इससे बच्चे की रनिंग नोज ठीक हो जाएगी। अगर बच्चे की नाक बंद है तो वो भी एकदम ठीक हो जाएगी। अगर आपका बच्चा 1 महीने से ज्यादा उम्र का है तब इसे पोटली से सिकाई करनी है, लेकिन ध्यान रखिएगा कि पोटली डायरेक्ट बच्चे की स्किन के टच में नहीं आनी चाहिए, कि बच्चे ने कपड़े वगैरह पहने होने चाहिए तब ही सिकाई करें। याद रखिए पोटली हल्की गर्म होनी चाहिए। आप इसे पहले अपने हाथ या कलाई वगैरह पर टेस्ट करके इसके बाद ही बच्चे की चेस्ट पर सिकाई करेंगी। इंशाल्लाह आपके बच्चे को बहुत ज्यादा आराम मिलेगा। अब मैं आपको बताती हूँ रेमेडी नंबर 2। ये भी बहुत ही सादा सी है, लेकिन इससे भी आपके बच्चों को बहुत ज्यादा आराम मिलेगा। बस आपने थोड़ा सा देसी घी लेना और इसे हल्का गर्म कर लेना है और अपने हाथों पर लेकर फिंगर टिप्स की मदद से आपने गले के पास जहां हमारे टॉन्सिल्स होते हैं, बच्चों के टॉन्सिल्स का पता नहीं चलेगा, बट आपने गले पर हल्के हाथ से मसाज करेंगे तो गले में जो दर्द वगैरह है इससे बहुत ज्यादा आराम मिलेगा। उम्मीद करती हूँ कि मेरी आज की वीडियो आप लोगों के लिए बहुत हेल्पफुल रही होगी। अगर मेरी वीडियो में से कोई भी बात आपको अच्छी लगी है तो मेरी वीडियो को लाइक जरूर कर दे, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर दे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।